ਅਤੇ ਬੇਟੇ ਅਤੇ ਰੂਹ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਂ ਉੱਤੇ ਆਮੀਨ। ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਫਜ਼ਲ, ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਦਾ ਪ੍ਰੇਮ ਅਤੇ ਰੂਹ ਪਾਕ ਦੀ ਸਾਂਝ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਰੂਹ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰੇ ਭੈਣੋ ਅਤੇ ਭਰਾਓ, ਅੱਜ ਪਾਕ ਮਾਕਲਿਸੀਆ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਰੂਪਾਂਤਰਨ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਅੰਜੀਲ ਸੁਣਾਂਗੇ ਤਾਂ ਅੰਜੀਲ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਛਿਆਂ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਪਤਰਸ, ਯਾਕੂਬ ਅਤੇ ਯੂਹੰਨਾ ਨੂੰ ਪਹਾੜ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਵਰਗੀ ਰੂਪ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਸ ਪਾਕਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਕੌਣ ਹੈ? ਕੀ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਅਸੀਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਪਾਕਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪਾਕਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਪਾਕ ਸ਼ਰਕ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹਰ ਪਾਕਮਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਵਰਗੀ ਰੂਪ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਕੀ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਪਾਕਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਕੀ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਪਾਕ ਸ਼ਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਪਾਕਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਦੇ ਸਵਰਗੀ ਰੂਪ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਫਲ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਆਓ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪਾਕਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਅਤੇ ਬਰਕਤ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਵੇਲਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਮਾਫੀ ਅਤੇ ਮਦਦ ਮੰਗੀਏ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਪਾਕਸ਼ਰਕ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਨਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਫੇਲਿਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਇਸ ਪਾਕਮਾਸ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੋਗ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰੀਏ, ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਪਛਤਾਈਏ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਕਬੂਲਦੇ ਹੋਏ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮਾਫੀ ਅਤੇ ਮਦਦ ਮੰਗੀਏ। ਮੈਂ ਇਕਬਾਲ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਪੂਰੀ ਕੁਦਰਤ ਵਾਲੇ ਖੁਦਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਐ ਭਰਾਓ ਅਤੇ ਭੈਣੋ, ਕਿ ਮੈਂ ਸੋਚਣ ਨਾਲ, ਬੋਲਣ ਨਾਲ, ਕਰਨ ਨਾਲ ਅਤੇ ਅਣਗਹਿਲੀ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤੇ, ਆਪਣੇ ਦੋਸ਼ ਨਾਲ, ਆਪਣੇ ਹੀ ਦੋਸ਼ ਨਾਲ, ਆਪਣੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਦੋਸ਼ ਨਾਲ। ਇਸ ਲਈ ਤਾਂ ਸਦਾ ਕੁਆਰੀ ਮਰੀਅਮ, ਸਾਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਅਤੇ ਸੰਤਾਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਐ ਭਰਾਓ ਅਤੇ ਭੈਣੋ, ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਲਈ ਪ੍ਰਭੂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੋ। ਪੂਰੀ ਕੁਦਰਤ ਵਾਲਾ ਖੁਦਾ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਦਇਆ ਕਰੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸਦੀਵੀ ਜੀਵਨ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਵੇ। ਆਮੀਨ।
असी प्रार्थना करिए। खुदा प्रभु यीशु मसीह दे जलाली रूपांतरण विच तू ईमान दे पैदा नू नेम अते नबियां दी गवाही नाल पक्के अते सच्चे सिद्ध किया, अते नाल ही तेरे बच्चियां वचों साडे अपने गोद ले जान नू बड़े अनोखे ढंग नाल पहला ही ऐलान किया। बख्श दे के असी तेरे अति प्यारे बेटे दी बाणी नू सुनीए ता जो असी उस दे नाल अनंत जीवन दे वारिस बन जाइए, जो तेरे नाल रूपाक दी एकता विच एक खुदा जीवंदा अते राज करदा है सदा तो सदा तीकर। आमीन। पाठ पहला दानियल नबी दा ग्रंथ उसकी 7:9-10, 13-14 ऐत तक। मैं जो देख रहा सी तो उत्थे सिंघासन रखे गए जिन्हां उत्ते ओ पुरख बैठा होया सी, जो अनंत जीवंदा है उसके कपड़े बर्फ दे वांग चिट्टे अते उसके वाल शुद्ध चिट्टी उन्दे वांग सन। उसके सिंघासन पहिए अग वर्गे सन जो अग दियां लाटां उत्ते चल रहे सन। उसके सिंघासन तो अग दी नदी वग रही सी, हजारां लोग उसकी सेवा कर रहे सन अते लखां उसके सामने खड़े सन। तद अदालत का काम शुरू होया अते बहुत सारिया पोथियां खोलियां गई सन। रात के इस दर्शन विच मैं मनुख दे वर्गा एक प्राणी देखा, उसनू बदलां ने घेरिया होया सी अते ओ मेरे वाल आ रहा सी। तद ओ आनंद जीउंदे मनुख वाल गया अते उसके सामने पेश किया गया, उसनू शक्ति आदर अते शाही अधिकार दिते गए ता जो सब कौमां जातां अते भाषावां दे लोग उसकी सेवा करन। उसकी शक्ति का कोई अंत नहीं होवेगा अते उसका राज हमेशा कायम रहेगा। ए प्रभु दी बाणी है, खुदा दा शुकर होवे। दूसरा संत पौलुस का दूसरा पत्र
एक बाप 16-19 आए तक जदों असी तुहानू साड़ी प्रभु यीशु मसीह दी सत्ता अते आमद बारे दस्या सी तां असी चतुराई नाल बुनी हुई मिथिया कहानी दा सहारा नहीं लिया सी, सगो असी चश्मदीद गवाह हाँ जिन्हां उसते प्रताप नू देखिया सी, क्योंकि उसनू खुदा बाप वल्लों सन्मान अते महिमा मिली। जदों प्रतापी महिमा वल्लों एक आवाज़ उस तक ये कहंदी आई, ये मेरा बेटा है, मेरा प्यारा, जिस तो मैं बहुत खुश हाँ। असी आप ये आवाज़ स्वर्गों आउंदी सुनी, जदों असी उस पवित्र पहाड़ उत्ते खुद उसे नाल मौजूद सा, इस नाल नबूवती वचन साडे लई होर भी यकीनी पक्का हो गया। इस वल ध्यान देन नाल तुसी चंगा करोगे, जिवें हनेरी थां विच चमकण वाले दीवे वल जद तक कि ओ पहु नहीं फुटदी अते तुहाडे दिलां विच परपात दा तारा नहीं चढ़दा। प्रभु दी बाणी। खुदा दा शुकर होवे। प्रभु तुहाड़े नाल होवे अते तुहाड़ी रूह नाल भी होवे। पाठ पवित्र अंजील संत मरकुस दे अनुसार तेरी वडियाई होवे ऐ प्रभु। छे दिनां दे पिछों यीशु ने पतरस याकूब अते यूहन्ना नू इकल्या अपने नाल लिया अते उन्हां नू एक उच्चे पहाड़ उत्ते अलग लै गया। उन्हां दे सामने उसका सरूप बदल गया अते उसके कपड़े चमका मारन लगे अते इन्ने जोरदार चिट्टे हो गए कि धरती उत्ते कोई भी तोबी उन्हां नू इंच दे चमकदार नहीं कर सकता सी। उत्ते उन्हां दे सामने मूसा दे नाल एलिया प्रगट होया अते ओह यीशु दे नाल गलबात कर रहे सन। पतरस ने यीशु नूं कहा, प्रभु जी ये चंगा है कि असी इत्थे हाँ, असी तीन डेरे बनाईए, एक तुहाडे लई, एक मूसा लई अते एक एलिया लई, क्योंकि उसनू पता नहीं सी कि की कहना है, क्योंकि ओ बहुत ही घबराए हुए सन। तद एक बदल उन्हां उते छा गया अते बदल विच्चों एक आवाज आई, ए मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। अचानक जदों चेलिया ने अपने आले दुआले नजर मारी तां उन्हां ने अपने लागे किसे नू ना वेख्या, सगो यीशु नू इकल्या ही। पहाड़ तो थले नू उतरदियां
उसने उन्होंने ये ताकीद की कि जो कुछ उन्होंने वेख्या है उस बारे किसी नू ना दसना। जदों तक मनुख का पुत्र मुरदियां विच्चों जिंदा ना होवे। प्रभु दी अंचील तेरी महिमा होवे ऐ मसीहा। प्रभु यीशु मसीह विच मेरे प्यारे भैनों अते भराओ, अज असीं बड़े ही खुशी भरे दिल दे नाल, असीं बड़ी ही श्रद्धा दे नाल प्रभु यीशु मसीह दे रूपांतरण दी ईद दा तिहाड़ा मनाउंदे हां। असीं अज दी पाक अंजील दे विच सुनिया है कि प्रभु यीशु मसीह अपने नाल पतरस यकूब अते यूहन्ना नू एक उच्चे पहाड़ ते लेके जांदे हन अते प्रभु यीशु मसीह उन्हां दे सामने अपना स्वर्गी रूप प्रगट करदे हन। प्रभु यीशु मसीह अपने नाल इन्हां तिन्हां चेलियां नू लेके जांदे हन ताकि वह प्रभु यीशु मसीह नू जान सकन कि प्रभु यीशु मसीह कौन है। असीं जानते हाँ कि प्रभु यीशु मसीह एक इंसान का रूप लेके इस धरती ते आए। असीं जानते हाँ कि प्रभु यीशु एक खुदा है ते खुदा हुंदे होए प्रभु यीशु ने साडे वर्गा एक रूप ले लिया, एक इंसान बनके इस धरती ते प्रगट होए। अते जद अपने चेलियां नू प्रभु यीशु ने चुनिया ते प्रभु यीशु ने नाल दी नाल उन्हां ते ए प्रगट कीता कि ओ कौन हन। अते प्रभु यीशु मसीह दे नाल उस समय मूसा अते एलिया नबी प्रगट हुंदे हन अते जो अज दी अंजील दे विच असी प्रभु यीशु दे रूपांतरण दे बारे सुनिया है उस दी भविखबाणी दानियल नबी अपनी पोथी दे विच करदे हन। अज दे पहले पाठ दे विच असी सुनिया सी कि दानियल नबी एक दर्शन विच ए देखदे हन कि मनुख वर्गा एक प्राणी स्वर्ग राज दे विच प्रगट हुंदा है अते जिस दे बारे दानियल नबी दर्शन वेखदे हन ओ प्रभु यीशु दे आउण दी भविखबाणी करदे हन अते ओ प्राणी जो मनुख वर्गा दिखदा है ओ साडा प्रभु यीशु मसीह है जो साडे सारयां दे लई एक मनुख का रूप लैके इस धरती ते साडे विचकार आई अते प्रभु यीशु मसीह अज दी अंजील दे विच जदों अपना स्वर्गी रूप अपने चेलियां नू विखाउंदे हन तां प्रभु यीशु मसीह दानियल नबी दे दर्शन विचली भविखबाणी नू पूरियां करदे हन अते चेले प्रभु यीशु ते विश्वास करदे हन कि प्रभु यीशु मसीह खुदा दा पुत्र है ते प्रभु यीशु मसीह अपनी रूहानियत नू अपने चेलियां दे सामने प्रगट करदे हन जिस तों चेलियां दे लई इह पक्का हो जांदा है कि यीशु ही आउण वाले मसीह हन कि प्रभु यीशु ही मनुख दे पुत्र हन। अते जद असीं अज दी अंजील सुनदे हाँ ये अंजील जदों प्रभु यीशु ने बपतिस्मा ग्रहण किया उस दिन की याद भी दिलाउंदा है जदों प्रभु यीशु ने यूहन्ना बपतिस्मा तो
बपतिस्मा ग्रहण किया तो उस समय आकाश खुल गया अते स्वर्ग तो ये आवाज आई कि ये मेरा प्यारा पुत्र है जिस तो मैं खुश हाँ। ते अज जो आवाज स्वर्ग दे विचों खुदा बाप दी आउंदी है ओ खुदा बाप अपनी आवाज विच ये आखदे हन कि ये मेरा प्यारा पुत्र है इसकी सुनो। असी प्रभु येसु ते विश्वास रखना है असी प्रभु येसु ते ईमान लेके आना है कि प्रभु येसु मसीह ही खुदा है प्रभु येसु मसीह ही वायदा किया होया मसीह है जो साढ़े सारे दे लई सलीब उत्ते कुर्बान हो गया अते अपनी कुर्बानी दे राही प्रभु येसु ने साढ़े सारे दे पापा अते गुनाहां नू माफ किया है। ते अज दी अंजील दे विच जदों प्रभु येसु ने अपने स्वर्गीय रूप दिखाया तो उस समय प्रभु येसु दे नाल मूसा नबी अते एलिया नबी प्रगट हुंदे हन। मूसा नबी विधान नू दर्शाउंदे हन अते एलिया नबी नबियां नू दर्शाउंदे हन। जो कुछ भी मूसा नबी ने विधान दे विच मसीह दे आउंदे बारे लिखिया है अते जो कुछ भी नबियां ने अपने लिखतां विच मसीह दे आउंदे बारे लिखिया है ये अज मूसा नबी अते एलिया नबी दे प्रभु येसु दे नाल प्रगट होण दे नाल ये सब पूरा हो जाता है। ते जद असी प्रभु येसु मसीह दे रूपांतरण दी ये ईद दा दिहाड़ा मनाउंदे हाँ तां असी अपने आप नूं ये पुछना है कि प्रभु येसु मसीह मेरे लिए कौन है कि प्रभु येसु मसीह मेरे लिए सिर्फ एक इंसान है जां फिर प्रभु येसु मसीह मेरे लिए खुदा है ओ खुदा जिसने इंसान दा रूप लेके इस धरती ते आके साडे सारिआं दे लई अपनी जान कुर्बान कर दित्ती। अते जेकर मैं तुहानूं पुछां कि तुसीं कदी प्रभु येसु नूं देखिआ है जां नहीं कि तुसीं प्रभु येसु नूं अपने जीवन दे विच अनुभव किया है जां नहीं अते जेकर असीं अपने जीवन दे विच हाले तक प्रभु येसु नूं अनुभव नहीं किया तां प्रभु येसु सानूं हर रोज ये मौका दिंदे हन कि असीं प्रभु येसु नूं महसूस करिए असीं प्रभु येसु नूं देख सकीए असीं प्रभु येसु दी महिमा नूं पहचान सकीए अते प्रभु येसु हर रोज पाकमासी कुर्बानी दे विच अपना आप साडे उत्ते प्रगट करदे हन। प्रभु येसु सानूं हर रोज दर्शन दिंदे हन प्रभु येसु हर रोज साडे सामने प्रगट हुंदे हन अते की मैं प्रभु येसु नूं पाकमासी कुर्बानी दे विच पाक शराब दे रूप दे विच देखता हाँ जां नहीं। ते आओ अज असी इस पाकमास की कुर्बानी दे विच खुदा बाप अगे खास प्रार्थना करिए कि खुदा सानू सारिआं नूं अपनी आशीष अते बरकत प्रदान करे तां जो असी प्रभु येसु नूं पाकमास की कुर्बानी दे विच पाक शराब दे रूप दे विच देख सकीए अते प्रभु येसु नूं पाक शराब दे वेले अनुभव कर सकीए। खुदा सानू सारिआं नूं अपनी आशीष अते बरकत प्रदान करे आमीन।
भ्राओ अते भैनों प्रार्थना करो कि मेरी अते तुहाड़ी एक कुर्बानी पूरी कुदरत वाले खुदा बाप नू कबूल होवे। प्रभु इस कुर्बानी नू तुहाड़े हथां दे विचों आपने ना दी उस अते वड्याई लई अते साडे ते सारी पाक कलीसिया दे भले लई कबूल करे। ए प्रभु तेरे तो उत्पन्न इकलौते बेटे दे जलाली रूपांतरण दे सदके इन्हां नजरानियां नू शुद्ध कर उसकी महिमा दी नूरानी चमक नाल सानू रूह विच नवा कर दे साडे प्रभु मसीह दे राही। आमीन। प्रभु तुहाडे नाल होवे अते तुहाडी रूह नाल भी होवे। तुसी अपने दिल प्रभु वल लगाओ। असि अपने दिल प्रभु वल लगाउंदे हां। असि अपने प्रभु खुदा दा धन्नवाद करिए। ए सही अते योग है। ए प्रभु पवित्र बाप पूरी कुदरत वाले अते अकाल खुदा इस सचमुच सही अते योग है मुक्ति पौंदा रहा है कि असि हर वेले अते हर थां यीशु मसीह अपने प्रभु दे राही तेरा धन्नवाद करिए। उसने अपने चेलियां दे सामने अपनी खुदाई शान प्रगट कीती तां जो ओ ईमान विच मजबूत हो जान अते सलीबी मौत दी ठोकर लई तैयार हो जान। यीशु दी खुदाई शान नाल उसदा साडे मनुखां वर्गा शरीर चमक पिया तां जो कलीसिया जो मसीह दा शरीर है ये जान लवे कि एक दिन वह भी इस शान दी पगी होवेगी। इसलिए असी फरिश्तियां ते महाफरिश्तियां अते सारे स्वर्गी लश्करां नाल मिलके असी तेरी महिमा दे गीत गाउंदे होए ये ऐलान करदे हां। पाक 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 लश्करां दे प्रभु खुदा स्वर्ग अते धरती दे जलाल नाल भरपूर हन उचाइयां विच होसाना मुबारक है ओ जो प्रभु दे नां उत्ते आउंदा है उचाइयां विच होसाना। ए प्रभु तू सचमुच पवित्र है अते ए सही है कि तेरी सारी सृष्टि तेरी वडियाई करे। तेरे बेटे साडे प्रभु यीशु मसीह दे राही अते रूह पाक दी कुदरत नाल तू सारे संसार नू जीवन बख्शदा अते पाक करदा है। तू लगातार अपने लिए प्रजा इकट्ठी करदा रहिंदा है तां जो चढ़दे सूरज तो लैके लेंदे तक एक शुद्ध कुर्बानी तेरे पवित्र नाम दे लई चढ़ाई जावे। इसलिए ऐ प्रभु असी हलीमी नाल तेरे के मिन्नत करदे हां कि अपनी मेहर नाल ओही रूह पाक दे राही इन्हां नजरानियां नूं पवित्र कर जो असी तेरी पाक हजूरी विच लैके आए हां तां जो ए तेरे बेटे साडे प्रभु यीशु मसीह दा बदन अते लहू बन जावे जिस दे हुक्म नाल असी इन्हां पेदां नूं मनाउंदे हां। जिस रात उसका विश्वासघात किया गया उसने रोटी ली अते तेरा धन्नवाद करदिया बरकत दिती रोटी तोड़ी अते अपने चेलियां नूं दिती एक कहिंदे होए तुसी सारे ए लो अते इस विचों खाओ क्यों जो ए मेरा बदन है जिहड़ा तुहाडे लई कुर्बान किया जाएगा। इसी तरह भोजन करन दे बाद उसने प्याला लिया तेरा धन्नवाद करदिया बरकत दिती प्याला अपने चेलियां नूं दिता एक कहिंदे होए तुसी सारे ए लो अते इस विचों पियो क्यों जो ए मेरे लहू दा प्याला है
ਨਵੇਂ ਅਤੇ ਸਦੀਵੀ ਨੇਮ ਦਾ ਲਹੂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਅਤੇ ਬਹੁਤਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਲਈ ਵਹਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਮੇਰੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਿਰਿਆ ਕਰੋ। ईमान दा पेत जदो असी ए रोटी खांदे हां अते इस प्याले विचों पींदे हां ए प्रभु असी तेरी मौत दा ऐलान करदे हां जदो तक तू फिर आवेगा। इसलिए ए प्रभु असी तेरे बेटे दे मुक्तिकारी दुख भोग उस दे जलाली ची उठन अते स्वर्ग विच चढ़ जान दी यादगारी मनाउंदे हां अते उस दे दूजी वारी ओन नूं उडीकदे होए तेरा धनवाद करदिया ए जीउंदी अते पवित्र कुरबानी तेनू चढ़ाउंदे हां। असी बेनती करदे हां कि तू अपनी कलीसिया दे चढ़ावे उत्ते नजर कर अते इस कुरबान होए लेले नूं पछाण जिस दी कुरबानी तो राजी होके तू साडा अपने नाल मेल कराया है। बख्श दे कि असी तेरे बेटे दे बदन अते लहू नाल रचाए हुए अते उसदे रूप पाक नाल भरपूर होके मसीह दे विच एक शरीर अते एक रूह बन जाइए। उस सानू तेरे लिए एक सदीवी नजराना बनावे तां जो असी तेरे चुनिया होया नाल खास करके तन कुआरी मरियम खुदा दी मां दे नाल उसे कुआरी दे मुबारक वर संत यूसुफ दे नाल तेरे तन रसूलां तेजस्वी शहीदां नाल अते तेरे सारे संतां नाल उन्हां दे विरसे दे वारस बन जाइए। इन्हां वलों तेरी हजूरी विच लगातार कीती जाण वाली सिफारिश दी यकीनी मदद उत्ते असी भरोसा रखदे हां। ऐ प्रभु असी बेनती करदे हां कि साढ़े मुड़ मिलाप दी एक कुरबानी सब दुनिया दी शांति अते मुक्ति लई असरदायक होवे। तू कृपा करके इस धरती उत्ते फैली अपनी यात्री कलीसिया नू अपने सेवक साढ़े संत पापा फ्रांसिस नू साढ़े बिशप फ्रेंको अते बिशप एग्नेलो नू कुल दुनिया दे बिशपां पुरोहितां अते सब लोकां नू जिन्हां नू तू अपना बना लिया है ईमान अते प्यार विच मजबूत बनाउण दी मेहरबानी कर। कृपा करके इस परिवार दियां प्रार्थनावां नूं कबूल कर जिस नूं तू अपने सामने सद्दन दी मेहर कीती है। ऐ दयालु बाप संसार भर विच खिलरे होए अपने सारे बच्चियां नूं अपने कोल इकट्ठे करन दी कृपा कर। साडे मोए होए भैन भरावां अते उन्हां सारिआं नूं जिहड़े तैनूं खुश करदिआं इस संसार विच्चों चलाना कर गए हन मेहर नाल अपने राज विच दाखिल कर। उत्थे असीं तेरी वड्डी शान दी खुशी विच सदा निहाल रहिण दी उम्मीद रखदे हां। साडे प्रभु मसीह दे राहीं जिस दे राहीं तू दुनिया नूं हर चंगी दात बख्शदा है। उसदे राही अते उसदे नाल अते उसदे विच ऐ खुदा पूरी कुदरत वाले बाप रूपाक दी एकता विच सब जलाल अते वडियाई तेरी ही है सदा तू सदा तीकर आमीन।
आओ असी सारे मिलके प्रार्थना करिए। जिस तरह साढ़े मुक्तिदाता प्रभु यीशु ने सानू सारियां नू सिखाया है, ऐ साढ़े पाप जेड़ा आसमान उत्ते है, तेरा नाम पाक मनिया जावे, तेरा राज आवे, तेरी मर्जी जिस तरह आसमान ते पूरी हुंदी है जमीन ते भी होवे, साढ़े रोज दी रोटी अज सानू दे, साढ़े कसूर सानू माफ कर जिस तरह असीं अपने कसूरवारां नू माफ करदे हां, सानू अजमाइश विच ना पा सगो बुराई तो बचा। ऐ प्रभु असीं प्रार्थना करदे हां सब बुराइयां तो सानू बचा, अपने रहम नाल साडी दिनां विच शांति दे तां जो तेरी दया दी मदद नाल असीं हमेशा गुनाहां तो मुक्त रहिए अते हर मुसीबत तो सुरक्षित रहिए। जिवें मुबारक उम्मीद रखदे होए असीं इस मसीह साडे मुक्तिदाते दे आउण दी उडीक करदे हां, क्यों जो राज कुदरत अते जलाल युगो युग तेरा ही है। ऐ प्रभु यीशु मसीहा तू अपने रसूलां नू आख्या मैं तुहानू शांति दिंदा हाँ, अपनी शांति मैं तुहानू प्रदान करदा हाँ, तू साडे गुनाहां नू नहीं सगो अपनी कलीसिया दे ईमान नू वेख अते उसनू अपनी मर्जी मुताबिक शांति अते एकता प्रदान कर। तू जो जीवंदा अते राज करदा है सदा तो सदा तिकर, आमीन। प्रभु दी शांति सदा तुहाडे नाल होवे अते तुहाडी रूह नाल भी होवे। असीं आपो विच शांति दा सलाम दईए। ऐ लेले खुदा दे तू जिहड़ा दुनिया दे गुनाह चुक लैंदा है साडे उत्ते दया कर। ऐ लेले खुदा दे तू जिहड़ा दुनिया दे गुनाह चुक लैंदा है साडे उत्ते दया कर। ऐ लेले खुदा दे तू जिहड़ा दुनिया दे गुनाह चुक लैंदा है सानू शांति दे। देखो खुदा दा लीला, इनू वेखो जड़ा संसार दे गुनाहां चुक लैंदा है। तन हन ओ चेड़े लेले दे पोच लई सदे गए हन। ए प्रभु मैं इस योग नहीं हां कि तू मेरी छत थल्ले आवे, पर एक ही शब्द आख अते मेरी रूह चंगी हो जावेगी। Thank you.
असी प्रार्थना करिए। एक खुदा साढ़े बाप जो स्वर्ग की रोटी असी हासिल की है, सानू तेरे इकलौते बेटे यीशु मसीह की शक्ल विच बदल देवे, जिसने अपनी महिमा के भेद नू अपने रूपांतरण राही प्रगट किया है। वो जो जीवंदा अते राज करता है सदा तो सदा तीकर। आमीन। प्रभु तुहाडे नाल होवे, अते तुहाडी रूह नाल भी होवे। पूरी कुदरत वाला खुदा बाप अते बेटा अते रूह पाक तुहानू बरकत देवे। आमीन। पाक मास दी कुर्बानी चढ़ाई गई, शांति नाल जाओ। खुदा दा शुक्र होवे। दुआ याद कर, याद कर ऐन हाथ मेहरबान कुआरी मरियम, तेरी गरीब ने सुनिया गया कि कोई भी तेरी पनाह लभदियां, तेरी मदद चाहदियां, तेरी सिफारिश मंगदियां, ते तो खाली गया होवे। ऐ कुआरी कुआरियां दी अते मेरी मां, इस तसल्ली नाल मैं तेरे कोल नसी आउंदी हां, अते तेरे अगे खलो के मैं गुनाही रोंदी हां। ऐ दयारी होई गुलाम दी मां, तू मेरी अरज़ नूं अकीन न जाण, सगो मेहरबानी नाल सुन अते कबूल कर। आमीन। मुबारक मरियम, शांति दी रानी, साडे लई दुआ कर।